मेरा थोड़ा नेटवर्क बहुत ज्यादा, मैं अपना कैमरा बंद कर दूं। मैं अपना कैमरा बंद कर दूं तो मेरा नेटवर्क बहुत ज्यादा लो है। गुड मॉर्निंग मैम। यस संकेत, यू कैन। गुड आफ्टरनून। गुड मॉर्निंग मैम। Very good afternoon, everyone. So, how are you all doing? Very good afternoon. How are you all doing? If you're doing great, show me two jiggling thumbs up. Come on, fast. Let's see who's doing great. Okay, Mane is doing great. Wow. Sanskriti is doing great. Arjun, I can't see you with your jiggling thumbs. Virtual thumbs don't jiggle. Jiggle, jiggle, come on, quickly, jiggle, jiggle, jiggle. Show the movement of your thumb. Karthik, I don't see virtual thumb. Okay, that's nice. Okay. Wow. Right, so can I request people to turn on their videos first of all? Arnav, Ananya, Ali, Sanket, Tanvi, Himang, Varsha, Tejasvi, Pragya. Not Varsha, sorry, that's ma'am. Okay, quickly turn on your videos so that I can see you all with your smiling, beautiful faces, huh? Wow, that's nice. Okay, now I'll just mute you all and we begin with the session, right? Just give me a minute. Okay, now what you have to do is, आज क्लास शुरू करने से पहले ना हम एक छोटी सी इंटरेस्टिंग चीज कर रहे हैं। आपको क्या करना है, आपको अपने घर में जो आपका फेवरेट बिस्किट है या आपका फेवरेट कुकी है ना, एक स्मॉल प्लेट में वन बिस्किट, सिर्फ पैकेट मत लाइएगा, सिर्फ वन बिस्किट आपने अपने पास लेके आना है, ठीक है? सो आई विल काउंट टू 10, क्विकली गो एंड गेट इट, एंड ऑल दोस पीपल विद देयर कैमरास ऑफ, आई रिक्वेस्ट यू टू प्लीज टर्न इट ऑन। ओके, सो आई बिगिन द काउंट। 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. So are we all ready with our cookie or biscuit in a small plate with us? Show me a thumbs up if you're ready. Come on quickly, I'm waiting. Okay, Sanskriti, I can see your thumbs up. Great, you're ready with it. What about others? Okay, Pragya is ready. Okay, Manya is ready. What about boys? None of them is ready, huh? Manya, I've seen beta. Yes, Navya? Ma'am, aap kya karwa rahe ho? Abhi hum ek activity kar rahe hain. Hum ek cookie leke aana hai apne paas, jo hamara favorite hai, aur plate mein apne paas rakhna hai. So quickly go and get it, okay? All right, so quickly people go and get it. Hitakshi, are you ready? I didn't see you giving me a thumbs up till now. Aapko ki lai? Yes, Ananya? Excuse me, ma'am, humare paas cookies nahi hai.
बेटे बिस्किट नहीं है कोई भी? नो मैम। ओके क्या है आपके पास? यू हैव चिप्स? नो मैम। क्या अभी नहीं बेटा? किचन में क्या है? मैम चिप्स के भी नहीं है। क्या चीज है बताओ? क्या चीज है आपके पास घर पे? कोई नमकीन है? कोई भी बादाम है? अनन्या आप घर पे कुछ नहीं खाते? मैम वो खत्म हो गया बिस्किट। क्या चीज है बेटा? मैम वो पूछ रही है आपसे, आपके पास पापा, हमारे पापा लाए थे सुबह बिस्किट, पर खत्म हो गया वो। अनन्या बिस्किट खत्म हो गया ना? बिस्किट के अलावा बताओ क्या है? उसके अलावा क्या है घर में आपके पास? थोड़ा सा कुछ भी खाने का है लेकर आ जाओ, ठीक है? ओके मैम। बिस्किट हो, नमकीन हो, कोई ड्राई फ्रूट हो, मूंगफली हो, कुछ भी हो थोड़ी सी ले आओ, ठीक है? ओके। यस एकांत, एकांत प्लीज अनम्यूट। Excuse me, ma'am. आप क्या करा रही हैं? You have to get a cookie in a plate for yourself. Yes, Arjun. All right, Azam, I can see your box. Yes, Arjun. Ma'am, कितने biscuits लाना है? One. Okay, ma'am. Navya. Yes, ma'am. You've got it? Okay. You just have to give a thumbs up, beta. Right. Zem, I can see your small little cookies in the jar. Yes, Ansh. All right, Ansh, I can see it. Great. So can I request all of you to firstly turn on your cameras? Please, I have been seeing it quite a lot of time. I can see you. How will we enjoy then? Come on. Right, love? Agar biscuit nahi hai, you can carry any packet of namkeen, no worries. Okay. So, Kartik, Sanket, Ali, Tanvi, Himang, Tejasvi, Mohammed Arham. Mohammed, your camera was ideally always on. I don't know from past 2-3 classes why you're not turning it on. Ashna, Arnav, Raghav, please turn on your cameras, guys. Okay. So, now, you have two choices, okay? We all have got a biscuit or something to eat in our plate. Now you have two choices. Ya to aapko biscuit ya aap jo bhi eatable layo use abhi kha lo, okay? Ya second choice hai ki agar aap abhi nahi khate, aap class ke end mein khate ho, you can eat double, which means agar aap biscuit layo to aap two kha sakte ho, agar aap koi namkeen layo to aap extra kha sakte ho jitna aap layo usse. Okay, so you have two choices. So decide what you want to do. You are not telling me anything right now. I will ask you in the end. Okay, तो आपको जैसे करना है आपकी choice है. आपको अभी खाना है तो आप one खा सकते हो. अगर आप class के खत्म होने का wait करोगे तो आप two खा सकते हो. Okay, so the choice is yours now. What you want to do? Clear? Now from here we begin. Now, just imagine that today morning when you get up, you get to know it's a no rule day and no routine day. Okay? So, which means aapki marzi aapko class karni hai ya nahi, aapki marzi aapko breakfast kitne baje karna hai, aapki marzi aapko kya karna hai. Okay? Aaj no rules and no routine day hai. Aapke liye bhi hai aur sabke liye bhi hai, remember. So, socho, what will you do and how your day will look like? Think and let me know कि आपका दिन कैसा रहेगा जब कोई रूल्स नहीं है, कोई रूटीन नहीं है. How your day will look like? And please raise your hand to answer. So think how your day will look like and raise your hand to answer. Okay, Navya, please unmute. Yes, ma'am.
यस मैम, मैम हमारा जैसे रूटीन कुछ भी नहीं होगा तो मैम उस काम को करने में मजा नहीं आएगा। ओके, क्यों मजा नहीं आएगा नव्या? मैम क्योंकि उस काम का कोई टाइम ही नहीं है। कोई टाइम नहीं है, सो व्हिच मींस कि आप क्या करोगे, आप उसे करते ही जाओगे, क्या करोगे? मैम वो हम उसे करते ही जाएंगे और मैम मजा भी नहीं आएगा काम करने में। ओके, तो आपको कैसे मजा आता है काम करने में? मैम की रूटीन हो हमारा कुछ की मैम जैसे हमें टीवी देखना है तो 6 o'clock से 7 o'clock तक, अगर मैम कोई रूटीन नहीं होगा तो उस काम करने में मजा नहीं आएगा कि हम बार बार देखते ही रहेंगे या जल्दी कर देंगे बंद। ओके, ऑलराइट, सो यू विल नॉट एंजॉय द वर्क। ओके, हिताक्षी वांटेड टू से समथिंग, प्लीज गो अहेड। मैम वो डे बहुत बोरिंग जाएगा। Why? आपको तो हैप्पी होना चाहिए, कोई कुछ कहने वाला नहीं है, कम ऑन। मैम इसलिए क्योंकि हम अगर कोई काम को अगर उसके टाइम के अकॉर्डिंग नहीं करेंगे तो हमें काम को करने में बिल्कुल मजा नहीं आएगा। ओके, काम करने में मजा नहीं आएगा क्योंकि आप उसको उसके अकॉर्डिंग नहीं करोगे। ओके, फिर क्या होगा? और हमारा डे फिर ऐसी बोरिंग चला जाएगा और हमें नेक्स्ट डे भी ऐसी करना पड़ेगा। ओके, नेक्स्ट डे भी बोरिंग ही लगेगा। और ये भी हो सकता है ना हिताक्षी, अगर लेट्स से हम बोर ही हो रहे थे, हम काम कर ही नहीं पा रहे थे और कल नेक्स्ट डे जब रूटीन आएगा तो हमारे पास काम भी ज्यादा हो जाएगा, है ना, क्योंकि हमने फर्स्ट डे तो किया नहीं और उस दिन का भी हो गया। राइट, सो वी विल फील मोर बर्डनड, वेरी ट्रू। ओके अनन्या, एक्सक्यूज मी मैम, अब क्या करना है? हम लिया है दुकान के खरीद के। ये सब स्वीट है बेटा, घर से कुछ भी ले लेते हैं, आप वैसे टाइम वेस्ट करने गए। अच्छा, अब मैंने आपको कहा था कि या तो आप ये अभी खा सकते हो, इसको थोड़ा सा प्लेट में निकाल लेना, ठीक है? तो या तो आप थोड़ा सा अभी खाओ या क्लास फिनिश होने पे पूरा खा लो। तो अब आपको देखना है कि आपको क्या करना है, ठीक है मैम? क्लास फिनिश होने के बाद, क्योंकि फिर हमारे वो भाई बहन मांगते हैं। ओके, तो आप डिस्टर्ब हो जाओगे। ओके ग्रेट, ओके, सो डेफिनेटली अगर रूटीन नहीं है, सोचो कोई रूल्स नहीं है, तो डे हमारा फ्रूटफुल नहीं लग रहा, हमें बोरिंग लग रहा है। एंड एज पर नव्या एंड हिताक्षी दे से कि बोरिंग रहेगा, कोई चीज करने का टाइम भी नहीं है, तो या तो हम करे जा रहे हैं या हम नहीं कर रहे कि, और ये भी हो सकता है ना कि हम प्रोकास्टिनेट कर दें कि अरे ये अभी थोड़ी देर में कर लेते हैं, क्या हो गया, क्या फर्क पड़ता है, है ना? तो उस चीज को हम डीले भी करेंगे, प्रोकास्टिनेट भी करेंगे, तो इवेंचुअली डे तो हमारा फ्रूटफुल नहीं है, हम इफेक्टिवली जो करना चाहते हैं दिन में वो हम नहीं कर पा रहे। ट्रू, एंड ऑल्सो अगर मैं ये सोचूं माइंड में कि वाह आज तो नो पढ़ाई नथिंग, मैं क्लास में जाऊं और मैम भी बोलते हो इट्स नो रूल्स डे, आई डोंट फील लाइक टीचिंग टुडे, आई वांट टू गो बैक होम, तो हम कितने हैप्पी हो जाएंगे, वाओ नो स्टडीज, आज तो प्ले करेंगे। सोचो प्ले में भी देयर इज नो, देयर आर नो रूल्स टुडे, तो कोई भी आपको हिट करेगा, लड़ाई भी हो सकती है, क्यों, क्योंकि कोई रूल थोड़ा ना है वो सेट कि हमें जो है गेम ऐसे ही प्ले करना है, या फुटबॉल को मुझे लेग से ही किक करना है, मैं फुटबॉल को आज बास्केटबॉल में ला के खेल रही हूँ, बिकॉज देयर इज नो रूल टुडे। सो चांसेस आर कि फाइट भी हो सकती है, है ना? यस मान्या, मैम फिर मजा नहीं आएगा मैम खेलने में भी, अगर मैम कोई रूल नहीं होगा फिर मैम हम फिर मैम मजा भी नहीं आता मैम खेलने में, जैसे मैम रूल होता है फिर मैम हम अपने टाइम से खेल भी सकते हैं, अगर टीवी देखने का मत करे तो फिर आप उसे बार बार देखते रहते हैं, मैं मन भी नहीं करता। वेरी ट्रू, आई टोटली एग्री विद यू। यस मैम, just a second, I'll have to mute myself for a second.
Okay, I'm sorry, I had to stop in between. Right, so definitely we will not enjoy the day. It will not be a fruitful day for sure. तो जब हमारे rules नहीं है, routines नहीं है in place में, तो सोचो हम दिन में क्या miss कर रहे हैं? What is it that we are missing in our day? Which aspect of our life is missing? सोचो, with no routines, no rules. Yes, Ekansh? मामा बिस्किट को ले आया क्या करना है? Sorry? मामा बिस्किट को ले आया क्या करना है? Ekansh, we are into the session. I have said it. You have to keep either eat the biscuit or keep it till the end. It's your choice. Don't you think you are very late in asking this question? You're already discussing something. Hmm? You should be a little more quick in your work, please. Yes, Navya. Ma'am, agar hame playing karni hai, to ma'am uska bhi routine nahi rahega. तो क्या चीज मिस हो रही है सोचो जब रूटीन नहीं होता कोई रूल्स नहीं होते तो हमारे लाइफ से क्या चीज मिसिंग है ओके आई विल गिव यू अ हिंट दिस वर्ड स्टार्ट्स विद डी कैन यू थिंक व्हाट दैट वर्ड इज डी आई एस सी आई पी ओके दिव्यांश मैम डिसाइड नाउ डिसाइड में पी नहीं आता बेटा ओके नव्या मैम डिसिप्लिन यस इट इज डिसिप्लिन सो हमारे लाइफ से डिसिप्लिन मिस हो जाता है और डिसिप्लिन का मीनिंग क्या हुआ जो हम रूटीन और रूल्स फॉलो करते हैं दैट्स डिसिप्लिन हमारा दिन का नियम क्या होना चाहिए दैट्स डिसिप्लिन Right? Now the question is for us to understand कि discipline हमारे लिए क्यों important है? Discipline क्या है हमें समझ आया? But discipline हमारे लिए important क्यों? Why is it important for us to have discipline? सोचो, discipline कैसे आपको help कर रहा है? Think क्यों जरूरी है discipline होना? क्यों जरूरी है एक नियम होना लाइफ में नहीं होगा तो क्या होगा सोचो कैन एनीवन थिंक ओके लेट्स से कि डिसिप्लिन नहीं है आई डोंट हैव एनी टाइम टू गेट अप मैं कभी भी रात में सो जाती हूँ कभी भी उठ जाती हूँ सुबह क्या होगा कभी भी टीवी देखने बैठ जाती हूँ कभी भी पढ़ने बैठ जाती हूँ क्या होगा सोचो सबसे पहली बात सोचो अगर है ही नहीं डिसिप्लिन तो क्या मैं पढ़ने के बारे में कभी सोचूंगी गिव मी अ थम्स अप फॉर यस एंड नो फॉर थम्स डाउन अगर डिसिप्लिन नहीं है तो क्या आप सोचोगे कि मैं इतनी देर पढ़ाई करूं ओके नव्या सेज नो संकेत सेज यस वाओ देन दैट्स नाइस मान्य सेज नो हिमांग सेज नो आर्यन सेज नो कार्तिक सेज नो प्रज्ञा सेज नो राइट तो नहीं सोचोगे है ना तो क्या करोगे अच्छा अभी नहीं थोड़ी देर में पढ़ लेती हूँ थोड़ा पहले ये कर लूँ फिर थोड़ी देर में ये काम कर लेती हूँ है ना होता है ना और अगर लेट से प्ले करने गए हो कोई मम्मा ने नहीं कहा कितनी देर में वापस आओ तो आप अपने मील्स भी मिस कर सकते हो है ना हम मिल्क भूल सकते हैं हम फ्रूट्स भूल सकते हैं इवनिंग में तो यानी कि अगर हम डिसिप्लिन फॉलो नहीं करते तो सबसे पहले कोई रूटीन नहीं है अगर हमारा तो उसका क्या इफेक्ट आ रहा है हम अपने दिन को ठीक से प्लान नहीं कर पाते ना कि हमें क्या करना है क्या नहीं हमें क्लैरिटी नहीं होती कि हम क्या करें क्या ना करें टाइम हमारा वेस्ट होता जाता है बस क्यों क्योंकि हमने प्लान नहीं किया हमने डिसाइड नहीं किया कि हमें क्या करना है अगर मुझे पता है कि मेरी क्लासेस 12:30 फिनिश हो जाती हैं, तो 12:30 से रात को 8:30 तक मैंने क्या करना है अगर मैं उसे प्लान कर लूं तो मेरा दिन अच्छे से जाएगा ना मैं ज्यादा एक्टिविटीज कर पाऊंगी ना क्यों क्योंकि मुझे पता है कि मुझे इतनी देर प्ले करना है मुझे इतनी देर क्राफ्ट करना है मुझे इतनी देर टीवी देखना है मुझे इतनी देर डांस करना है मुझे इतनी देर एक्सरसाइज करना है राइट बट अगर मैं प्लान नहीं करूंगी तो क्या मैं इतने सारे एक्टिविटीज अपने एकोमोडेट कर पाऊंगी प्लान में नहीं कर पाऊंगी सेकेंडली मैं प्रोकास्टिनेट करूंगी बाद में कर लेंगे
अब अगर बाद में ही करती रहूंगी तो क्या मैं कभी एक्शन लूंगी? नहीं। और उसके बाद क्या होगा, क्योंकि मेरे एंड में जब मैं देख रही हूँ टाइम फिनिश हो रहा है और मेरा काम इतना सारा पड़ा हुआ है, फिर मैं डर जाऊंगी और मैं फिर भी एक्शन नहीं लूंगी। और अगर डिसिप्लिन होगा, रूटीन होगा, तो मुझे पता है मुझे ये चीज इतनी देर में खत्म करनी है, तो मेरा जो वर्क है वो कभी लिंगर ऑन नहीं होगा और कभी इतना सारा भी नहीं होगा एक साथ करने को। आई विल ऑलवेज हैव फ्री टाइम विद माई सेल्फ टू एंजॉय एंड टू डू मोर वर्क, राइट? सो इट गिव्स यू अ स्ट्रक्चर, इट गिव्स यू क्लैरिटी विद व्हाट यू शुड डू, हाउ यू शुड प्लान योर डे, हाउ शुड यू स्ट्रक्चर योर डे, आप क्या क्या एक्टिविटीज रोज कर सकते हो, तो आप ज्यादा एफिशिएंट बन सकते हो, ज्यादा प्रोडक्टिव बन सकते हो। फिर आप चीजों को लिंगर ऑन नहीं करोगे, बाद बाद नहीं करोगे, जो एक्शन है अभी लोगे, तो आपको एक्टिव रखेगा, आपको इंडिपेंडेंट रखेगा। ओके संस्कृति, यू वांट टू ऐड समथिंग टू इट, प्लीज अनम्यूट। नो मैम। ओके ऑलराइट, सो नाउ द नेक्स्ट इज, नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर अस इज टू थिंक कि ये तो समझ आया डिसिप्लिन इंपॉर्टेंट क्यों, आप सोचो सक्सेसफुल होने के लिए डिसिप्लिन क्यों इंपॉर्टेंट है, अगर मुझे किसी चीज में सक्सेसफुल होना है तो डिसिप्लिन होना क्यों जरूरी है वहां पर? कैन यू थिंक दैट? लेट्स से मुझे प्रोजेक्ट दिया मैम ने एंड आई हैव टू कंप्लीट इट बाय टुडे और मैक्सिमम बाय टुमारो एंड सेंड इट टू मैम, तो ये मुझे उस प्रोजेक्ट को फिनिश करने में कैसे हेल्प कर सकता है? थिंक हाउ डिसिप्लिन कैन हेल्प मी इन कंप्लीटिंग दैट प्रोजेक्ट ऑन टाइम एंड सेंड इट टू मैम। कैन एनीवन थिंक? ओके दीपांश, अगर डिसिप्लिन होगा तो मैम हम जल्दी से काम कर पाएंगे, जैसे कि हम कोई प्रोजेक्ट मिला है तो हमने जैसे डिसिप्लिन। दीपांश एक सेकंड बेटा, म्यूट हो गए, अनम्यूट करो। जैसे कि प्रोजेक्ट 11 बजे करना है तो मैं 11 बजे करूंगा, और अगर वो पूरा नहीं हो पाया तो फिर मैं कल करूंगा, फिर इसलिए डिसिप्लिन जरूरी होता है, ताकि आप अपने काम को प्लान कर सको, राइट? कि मुझे कितना आज फिनिश करना है, कितना कल, राइट? यस मैम। ओके सो यस, इट हेल्प्स इन प्लानिंग योर डे, तो यानी आपको टाइम मैनेजमेंट करने में बहुत हेल्प करता है। तो अगर हम डिसिप्लिन होते हैं, हम अपने टाइम को अच्छे से मैनेज कर पाते हैं कि हमारा टाइम वेस्ट ना हो। ओके और क्या होगा, अब अगर आपने लेट्स से अपने टास्क को डिवाइड करा, जैसे दीपांश ने कहा कि मैं डिसाइड कर लूंगा मुझे कितना आज फिनिश करना है, कितना कल फिनिश करना है, तो यानी आप उस प्रोजेक्ट पे अच्छे से वर्क कर पाओगे। अगर आपको उसके लिए कोई रिसर्च करना है, कोई बुक पढ़ना है, कोई इन्फॉर्मेशन ढूंढना है, तो आप उस टाइम को भी डिवाइड कर पाओगे ना, कि मेरे को कितनी देर रिसर्च में देनी है, कितना देर मुझे उसे करना है, रिटन बिट है या ड्रॉ करना है या क्राफ्ट करना है, व्हाटएवर इट इज, राइट? सो इट हेल्प्स यू इन प्लानिंग एज वेल, वो आपको प्लान करने में भी हेल्प करता है कि आपको कैसे टास्क को करना चाहिए, ताकि आप अपना ये काम इतना पार्ट आज कर पाओ और नेक्स्ट पार्ट कल क्या करोगे आप, तो यू विल बी मोर क्लियर। सो सक्सेसफुल होने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, हमें पता होना चाहिए हमें क्या करना है, हमें अपना टाइम अच्छे से मैनेज करना आना चाहिए, और हमारा गोल क्लियर होना चाहिए कि हमें क्या करना है और कैसे करना है, और वो हमें डिसिप्लिन से मिलता है। ओके नाउ थिंक ऑफ एनी सिचुएशन इन योर लाइफ वेयर यू हैव ऑब्जर्व्ड डिसिप्लिन, कि जब आपने डिसिप्लिन फॉलो किया या कभी फॉलो नहीं किया तो उसका क्या इफेक्ट हुआ? कैन यू थिंक ऑफ एनी सिचुएशन? नो? ओके आई विल गिव यू वन सिचुएशन, ठीक है? आप में से कितने बच्चों ने ना अपना कुकी फिनिश कर लिया? जस्ट रेज योर हैंड फर्स्ट। जब मैंने कहा था आपके पास टू चॉइसेस हैं, आप या तो अभी खाओ या आप क्लास के एंड में खा सकते हो, तो आप में से कितने लोगों ने उस टाइम खाया था, प्लीज रेज योर हैंड। ओके कार्तिक हैड ईटन देन, ऑलराइट। नाउ कार्तिक हैड ईटन, ओके अब वो बच्चे हैंड रेज करेंगे जिन्होंने नहीं खाया और वो वेट कर रहे हैं। ओके All those children who have not eaten, please raise your hand. Okay. Ananya? Yes, ma'am. Yeah. Ananya, aapne kyun nahi khaya?
हमने इसलिए नहीं खाया, हमें मिलजुल कर अच्छा लगता है खाने। ओके तो आप चाहते थे कि आप अपने ब्रदर एंड सिस्टर के साथ खाओ। ओके दिस यू हैड शेयर पहले भी राइट आर्यन? यस मैम। या व्हाई डिड यू नॉट ईट? मैम हमें अपने ब्रदर के साथ खाना अच्छा लगता है। ओके सो यू वांटेड टू शेयर एंड ईट, दैट्स नाइस रीजन अगेन। नव्या? Ma'am, I also share meal by my brother. Okay, so you wanted to share it with your sibling. Great. Anch? Ma'am, हमने इसलिए नहीं खाया क्योंकि अगर हम अभी खाते तो हमें वन खाना पड़ता। अगर हम क्लास खत्म होने के बाद खाएंगे तो हमें टू खाने पड़ेंगे। Wow, so that's nice. You wanted to wait. Wow. That's amazing, aunt. Devyansh? Ma'am, क्योंकि अगर हम खाने पे ध्यान रखें तो जो आप हमें समझा रहे थे वो समझ नहीं पाते। Okay. Zam? Ma'am, हम हमारे siblings के साथ खाते हैं। Ma'am, हमने second choice choose की थी। Okay. Nice. आरव? मैम हम क्लास खत्म होने के बाद लंच करेंगे और हमने मॉर्निंग में मिल्क एंड ब्रेड खा ली। ओके सो यू डोंट सो यू फॉलो अ हेल्दी प्लान, यू डोंट वांट योर डाइट प्लान टू गेट इंटरप्टेड। ओके दैट्स अगेन अ हेल्दी चॉइस, नाइस। मान्या? मैम क्योंकि अगर आप जो हमें समझा रही है मैम और मैम वो छूट जाता और मैम हमें अपनी सिस्टर के साथ खाना भी अच्छा लगता है। ओके नाइस रीजन अगेन। कार्तिक? मैम हमें छोटे ब्रदर एंड सिस्टर ब्रदर के साथ खाने में मजा आता है। ओके सो यू वांटेड टू शेयर। हनी? मैम एक चीज बहुत इम्पोर्टेंट है, बहुत आई वांट टू टेल समथिंग। Ma'am, first we will wake up in the morning and brush. Then we will eat. Not break in the class. Not eat any food in the class because it will be very harmful. Ma'am is talking something important. So we did not listen that. So we do not need to eat food in the class. Okay. That's so you can miss something. Yes, ma'am. I want to tell something. I will eat in the morning in the first time. Then I will class join. Okay. Manav? Yes, Manav. मैम अगर हम खाने में ध्यान लगा रहे थे तो मैम हमारा मैम पढ़ाई पे ध्यान नहीं जाता। ओके संस्कृति? I had my breakfast in the morning. Okay. Right. Sanket? Ma'am, हम सुबह उठेंगे फिर मिल्क पियेंगे मैम दोपहर, फिर रात को हम ड्रिंक करेंगे फिर सो जाएंगे मैम, फिर सुबह उठ के मिल्क पियेंगे। मैम मुझे अपने ब्रदर के साथ खाना खाना अच्छा लगता है। Okay. So did you see one thing? You all had some reason or the other to stop yourself from eating. Either you wanted to share it with your sibling or you were not okay with eating it in the class or because of your healthy diet plan that no, we have eaten once, now it is not the time for us to eat, it has to come a little later. Aapke paas jo bhi reason the. Or even this reason ki mujhe one nahi two milenge end mein, you still waited.
है ना, दिस इज डिसिप्लिन. आपने ये अपने ये जो रूल्स थे ये आपने अपने आप पर खुद लगाए थे. मैंने तो नहीं लगाया था ना, मैंने तो आपको चॉइस दिया था, है ना, मैंने तो नहीं लगाया था. सो जब हम अपने भी खुद रूल्स लगाते हैं उसको हम सेल्फ डिसिप्लिन कहते हैं. जब हमारे पे दूसरे रूल्स लगाते हैं तब हम उसको आउटर डिसिप्लिन कहते हैं. तो जब मैम बताती हैं कि इस टाइम पे क्लास है या आपने ये होमवर्क करके मुझे इतने बजे तक सेंड करना है, दैट्स एन आउटर डिसिप्लिन. ओके, या जब मम्मा बोलती हैं कि आपका टीवी टाइम 6 to 7 PM है या डिनर टाइम या इज लेट्स से 8 o'clock एंड योर स्लीप टाइम इज 9:30 or 10 इन द नाइट, तो वो डिसिप्लिन मम्मा या पापा लगा रहे हैं, है ना. बट जो डिसिप्लिन हम अपने ऊपर खुद लगाते हैं, रूल्स जो अपने पे लगाते हैं, दैट्स कॉल्ड एज सेल्फ डिसिप्लिन. और आप में से जिन लोगों ने कुकी या कोई भी ईटेबल नहीं खाया बिकॉज ऑफ वॉट एवर रीजन यू हैड विद योर सेल्फ, यू प्रैक्टिस्ड सेल्फ डिसिप्लिन. आपने वो रूल अपने ऊपर खुद लगाया एंड यू वेटेड फॉर इट. वाई? बिकॉज द रिजल्ट यू नो इज वंडरफुल. यू विल एंजॉय इट विद योर siblings or you will get to eat more than one or you will be healthy. तो आपको उसका benefit भी पता है ना कि क्या होगा, तो इसलिए आपने wait किया, rule खुद लगाया. So that is self-discipline. अब सोचो why self-discipline is important in our life. मम्मा rules बनाती हैं, पापा rules बनाते हैं, school से rules आते हैं, we all follow. हम happy भी होते हैं, कभी कभी हम irritated भी रहते हैं, है ना. बट हम अपने भी रूल्स लगाएं, ये क्यों इम्पोर्टेंट है सोचो. व्हाई इज इट इम्पोर्टेंट फॉर अस टू हैव सेल्फ डिसिप्लिन नव्या? मैम क्योंकि हमें कुछ अपने आप भी करना चाहिए. हमें अपने आप करना चाहिए और सेकेंडली ये हमें इंडिपेंडेंट भी बनाएगा, राइट? यस यस मैम. जस्ट इमेजिन आपको पता है आपकी क्लासेस कितने बजे फिनिश होती हैं और आपको पता है कि आप क्या करना चाहते हो उसके बाद, है ना. आप प्ले करना चाहते हो या आप बुक रीड करने का कोई स्केड्यूल चाहते हो या आप कोई एक्टिविटी करने का स्केड्यूल चाहते हो या आप स्पोर्ट्स सीखना चाहते हो, वो आपको पता है. तो अगर आप अपने डे को प्लान करोगे उसमें अपने आप अपने चॉइसेस की एक्टिविटीज डालोगे, after your school gets over and after your homework gets over, after you have done the task that your mama has given, you will become independent and secondly aap apne time ko aur acche se manage karna seekh paoge. So self discipline teaches you how to manage your time and it makes you independent. To ab aapko kya karna hai wo main to decide nahi kar sakti na, wo aapki marzi hai. So which is why it makes you independent. And apart from it, it also gives you your clarity for the day. Now, for example, let's say आपका छोटा brother या sister है, उसको आप से अपने homework में help चाहिए, तो अब आपका discipline एक routine है, और आपको पता है कि उस routine में आप let's say 6 to 7 PM free हो, तो आप उसको बोल सकते हो ना कि मैं आपकी help 6 o'clock कर सकती हूँ, तो तब मैं आपकी help करूँगी या मैं करूँगा, है ना. But अगर मेरा कोई routine नहीं है तो क्या मैं अपने काम पर ध्यान दूंगी, फिर तो जो मुझसे हेल्प मांग रहा है मैं सभी की हेल्प करती जा रही हूँ और एट द एंड किसका काम नहीं हो रहा, मेरा खुद का नहीं हो रहा. सो विच मीन्स कि हम दूसरों की हेल्प कैसे करनी है और कब करनी है उसकी भी हमें क्लैरिटी होती है, ताकि हमें अपना काम सफर ना हो या हमारा कोई नुकसान ना हो, तो हम बेटर प्लानर्स बन सकते हैं. नाउ थिंक इन योर लाइफ आपने कब सेल्फ डिसिप्लिन अपने पे एक्ट किया है या अपने पे मतलब आपने सेल्फ डिसिप्लिन फॉलो किया है. थिंक कोई सिचुएशन होमवर्क से रिलेटेड हो, किसी की हेल्प करने से रिलेटेड हो, प्ले टाइम टीवी टाइम से रिलेटेड हो आपके, जब आपने सेल्फ डिसिप्लिन फॉलो किया, अपने लिए खुद रूल बनाया. एनीवन हु वांट्स टू शेयर एनी इंसिडेंट्स व्हेन यू फॉलोड डिसिप्लिन योरसेल्फ, कि मुझे नहीं बोलना पड़ा, मम्मा को नहीं बोलना पड़ा, किसी को नहीं बोलना पड़ा, आपने खुद अपने लिए रूल बनाया और उस काम को कंप्लीट किया या अकम्प्लिश किया. Anyone who wants to share? Zam, you want to share a situation? No, ma'am. Sanskriti, you want to share? Sanskriti, you want to share any situation? Okay, Navya.
मैम संस्कृति अभी आ रही है मैम, वो वॉशरूम में रही है। ओके मैम, वी विल वेट नो मोर। कि आप पढ़ लो तो मैम हमने अपने आप खुद पढ़ा था। सॉरी मैम, क्योंकि हमारा खुद का रूटीन था कि मैम हमें इतने बजे पढ़ना है। ओके, सो यू सैट डाउन बाय योरसेल्फ दैट दिस इज माय स्टडी टाइम। यस मैम। वाओ, दैट्स अमेजिंग नव्या। It is really amazing to listen to you that you're becoming independent. अभी से, honey. मैं एक चीज कहनी थी आपसे। हाँ जी। मैं मामा कैलेंडर बनाना चाहिए, because we need to do something so we can make calendar and write time, date, anything. Okay, it's not called as a calendar, it's called as a schedule. ठीक है? उसको हम स्केड्यूल बोलते हैं। अब आप कोई सिचुएशन शेयर करो अपनी, जब आपने स्केड्यूल बना के कोई काम किया था तो। मैम, इन द मॉर्निंग आई विल वेक अप इन द मॉर्निंग क्विकली, इफ देयर आई वांट टू गो स्कूल, सो आई विल सी कैलेंडर फर्स्ट, आई विल ब्रश माय टीथ, टेक बाथ, रेडी फॉर स्कूल एंड पैक बैकपैक and eat breakfast and then we will go school. That's the right option. Okay. Anyone else has any situation to share जब आपने discipline follow किया था, या अगर नहीं किया था follow आप वो भी share कर सकते हो कि आप discipline self discipline नहीं कर पाए थे तो कैसे उसने आपको effect किया था या आपके work को effect किया था। Anyone wants to share? You know what? Once when I was a student, I had my mama's wedding. Okay, so I was a student at that time. I was studying in grade 9. So my mama's wedding was, and just Sunday's wedding was, and Monday ko mera exam tha. So I made a routine for myself because you know that the wedding day is so important. So I prepared my exam one day before. So Saturday ko I prepared everything. Sunday morning, I got up quickly. I revised everything. I enjoyed the wedding till the night. And then morning, I quickly went to the school directly. From there, I changed and I went off to school and gave my exam. So I planned my day that day so that I can enjoy the wedding also. And I can work, you know, I can also, and I also give my exam and study for it. So I practiced self-discipline at that time once. Any other example if you have something like this to share? Okay, honey. मैं एक चीज सबसे इम्पोर्टेंट सबसे चाइल्ड्स के लिए भी बहुत मैम, जैसे कि हम लेट उठते हैं और हम क्लास के टाइम पे उठ जाते तो अगर दिस इज रॉन्ग, वी नीड टू quickly move from the bed and take class quickly in a time. Right. So, जो हम क्लास के थोड़ी देर पहले उठते हैं और सोचते हैं बाद में नहा लेंगे, बाद में ये कर लेंगे, that's not right. यानी हम discipline follow नहीं कर रहे, हम indisciplined बन रहे हैं. But यही अगर हम पहले उठ के सारे काम पहले करें तो of course हमारे पास ज़्यादा time है and we are more active during our classes. So yes. That's one of the good ways if we can practice it. And if you see, Corona has taught us one thing for sure, that agar hum discipline mein hain, toh hum kuch bhi kar sakte hain. Because the time is so uncertain, hum nahi plan kar pa rahe, nahi so pa rahe, nahi ut pa rahe time se. Yes, we all are facing it. So Corona is teaching us this, that discipline is definitely important. क्योंकि अगर आप नहीं डिसिप्लिन करोगे तो नहीं कर पाओगे कुछ. एंड इट इज सेल्फ डिसिप्लिन, नॉट आउटर डिसिप्लिन. व्हाई सेल्फ? क्योंकि आपको पता है कि आपकी क्लास है तो आपको सोना है ना. योर मैम विल नॉट टेल यू, योर मम्मा शुड नॉट टेल यू दैट, सो यू नो इट. सो इट्स सेल्फ डिसिप्लिन दैट्स इम्पोर्टेंट फॉर अस. ओके, सो विद दिस वी वाइंड अप फॉर टुडेज़ सेशन. सी यू ऑल अगेन. आई हैव जस्ट शेयर द होमवर्क इन द चैट. डू पेज 6 and 7 ऑफ योर बुक. Okay, see you all. Have a wonderful day and enjoy. Bye.